अस्सलामुअलैकुम। हाय यूट्यूबर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग इधर अजान कंप्यूटर्स पे आए हैं, इमरान भाई से मिले। इमरान भाई कैसे हैं आप? ठीक ठाक। हाय कहते हैं यूट्यूबर्स को। हेलो। हेलो। ये इमरान भाई हैं, इनके अजान कंप्यूटर्स पे हम इस वक्त अवेलेबल हैं। चेक करें यहाँ पे इस वक्त, ये देखें आप गेमिंग पीसीज के ये, और सामने देखें वसीम भाई बैठे हैं। वसीम भाई हाय बोल दें यूट्यूबर को। हाय। ठीक है। अब ये हमें एक बहुत ही शानदार पैकेज हमारे पास आया है। इस पैकेज की अनबॉक्सिंग करने लगे हैं, देखते हैं इस पैकेज में क्या है। खोलें इमरान भाई। अब इस पैकेज की अनबॉक्सिंग कर रहे हैं, देखते हैं इसमें से क्या खास चीज़ निकलती है। वसीम भाई ने इंपोर्ट की है, ये क्या चीज़ निकली है बीच में से। वसीम भाई इसमें क्या चीज़ मंगाई है? केसिंग है? इसमें एक बहुत खूबसूरत केसिंग है जो हमने मंगवाई वसीम भाई इस केसिंग का नाम क्या है? है। नाम ढूंढ रहे हैं यार, एक महीना हो गया लेकिन नाम नहीं मिल रहा। नाम नहीं मिल रहा केसिंग का। हाँ। चलें देख लेते हैं, फिर नाम हम खुद रख देंगे। जबरदस्त जबरदस्त। ये इसके आप देख सकते हैं टेम्पर्ड ग्लासेस हैं, जो साइड पैनल हैं इसके केसिंग के। और ये मुझे वर्टिकल माउंट केसिंग लग रही है। ये आ गई, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त केसिंग है। एक मिनट। देख सकते हैं केसिंग बाहर आ गई है इस वक्त। लगाओ भाई इसको शीशे। वसीम भाई इसका फ्रंट दिखाइएगा ज़रा, एक सेकंड थोड़ा सा रोटेट कीजिएगा। वाओ, ज़बरदस्त लुक है इसकी। और एयर वेंट्स इसके अंदर बहुत ज़बरदस्त दिए हुए इन्होंने। और ये चेक करें, ये वर्टिकल माउंट है। इसमें बोर्ड आपका वर्टिकली लगता है, इस तरह करके आप देख सकते हैं। और वर्टिकल जीपीयू माउंट्स वगैरह भी हैं इसमें। वसीम भाई ये कस्टम मेड केसिंग है, किधर से मंगवाई है? डायरेक्ट चाइना से? ये डायरेक्ट चाइना से इंपोर्ट की है वसीम भाई ने। और इसके अंदर जब पीसी बिल्ड होगा इसकी बहुत ज़बरदस्त लुक निकलेगी। ये देखें, जिस तरह आप देख सकते हैं इसके अंदर यहाँ पे इसके फ्रंट पे यूएसबी 3.0, यूएसबी 2.0, पावर बटन और ऑडियो जैक्स हैं। अभी इसका साइड पैनल माउंट होने लगा है इसके ऊपर केसिंग पे। सो गाइज़ प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल। सब्सक्राइब करें, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को, और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें वीडियो को। प्लीज़, थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।